My friends, welcome to Priya's DIY channel और मैं हूँ Priya आज के वीडियो में मैं आप सब के साथ शेय करने वानी हूँ डेंडर्फ के लिए एक ऐसी रेमेडी जो आपके पुराने से पुराने डेंडर्फ की प्रॉब्लम को सॉल्फ करेगा साथ ही डेंडर्फ को वापस आने से भी रुकेगा यह रेमेडी दो स्टेप्स में डिवाइडर है एक है डेंडर्फ को हटाने के लिए और एक है उन्हें दवारा वापस ना आ सके उसके लिए तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बेर बटन को भी हिट कर दे जिससे आने वाला एक भी वीडियो आप मिस ना करें सबसे पहने एक बरतर नेकर इसमें करीब एक कप जितना वाइट विनेगर एड़ करें अगर आपके पास एपल साइडर विनेगर है तो वो भी उसकर सकते है वो भी equally beneficial है अब इसमें लाने एक से देर कप के करीब पानी और इसे हलका करम होने दे क्या आपको पता है कि विनेगर में मौझूद एसेड, सकार्प में मौझूद बैक्टिरिया और फंगस को इंस्टेंटली रिमूव कर देता है इसके साथ साथ ये सकार्प की ड्राइनेस को भी हटा के बालों को सिल्की और स्मूध बनाता है अब गैस को बन करके इसे ग्लास में शिफ्ट कर दे और थोड़ा ठंडा होने पर इसमें डाले दो डिस्परिंट की टेबलेट्स ये डैन्रफ को इंस्टेंटली हटाने में सेफ और बहुत हैपफुल भी है अब ये यूज करने के लिए रेडी है इसे आपको बालों में शैंपू करने से पहले इवनली पूर करके पांच मिनित तक हलकी हाथों से स्कार्प में मसाज करना है और फिर पाने से वाश करके शैंपू और कंडिशनर कर लेना है अब ये सेकंड स्टेप है डैंडॉफ को वापस ना लाने के लिए इसे भी आप अगर रेगिलर बेसिस पे यूज करेंगे तो डैंडॉफ होगा तो खतम हो जाएगा और अगर डैंडॉफ नहीं है तो उसके आने के चंसे पी ना के बराबर होंगे एक बाउल में हैर लेंट के अकॉर्डिंग आप मस्टर्ड ओल याने के राय का तेल ले और इसमें डाने एक टेबल स्पून तिल का तेल और एक से दो कपूर की गोली इसे कैमफर भी कहता है जो के हम ज्यादा थर पूजा के दौरान इस्तमाल में लेते हैं आप जब भी बालों में ओइलिंग करें तब इस तरह इस ओईल को बनाकर थोड़ा ल्यूकवाम कर ले और फिर इसे इस्तमाल में ले इसके रेगुलर अप्लिकेशन से आपके हैर और स्कार्प रिलेटेड मोस्ट अफ सभी प्रॉब्लम्स बहुत ही अच्छे से क्यार होंगी आज इस रेमेडी को ट्राय करें और आपके रिजर्ट्स में साथ कमेंट सेक्शन में शेयर करें साथे वीडियो पसंद आने पर लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुर ना भुड़े